देखो गाइस ये हो गया है, अभी पक गया है। अब इसको उतार लेंगे इस तरीके से कटोरी में निकाल लेंगे। निकालने के बाद ये ठंडा हो जाएगा, तो ठंडा हो जाए गुनगुना होने तक का इसका इंतज़ार करेंगे। जब गुनगुना हो जाएगा तब इसको खाएंगे। और इसका यही सीक्रेट है कि इसे खाएंगे और खाने के बाद तो आपको 2 से 3 घंटे, कम से कम 3 घंटा पानी नहीं पीना होता है। और बड़की सर्दी हो तो इसको क्या करते हैं, हाथ पे पैर में तलुए में मतलब मालिश करके दिखा कैसे मालिश करते हैं, तो गुनगुना करके जो कि हाथ पैर। जैसे ऐसे आप इसको गरम गरम लीजिए, ऐसे ऐसे करके, हाँ ऐसे ऐसे करके हाँ पूरे में मालिश कीजिए। हाँ अभी गर्म है तो बढ़िया। इसलिए नहीं कर पा रहा। तो इसे गुनगुना हो जाए ना, फिर इसे गर्म करके फिर मालिश करो। और सीने पे जो कि बलगम जम जाता है ना उसे करो। तेल को पी जाओ और लहसुन को खा जाओ, दो गार्लिक को। 2 दिन कीजिए, आपको पूरा। सुबह शाम केवल कर लो बस। लेकिन इसकी एक ही बात है कि आपको खाने के बाद 2 से 3 घंटे कम से कम पानी नहीं पीना है। थैंक यू। आप लोग इसे ज़रूर आजमाइएगा और करिएगा नुस्खे को। देसी नुस्खा है, इससे आप लोग को बहुत जो कि ठीक रहोगे, बिन दवाई के घर पे ही ठीक हो जाओगे। ये या देखो ये बहुत परेशान है खांसी जुकाम बुखार से। लेकिन कल जो कि एक का शाम को खाया था, आज नहीं खाया है, तो मैं जो कि अभी फिर बना रहा खाने के लिए। ठीक है, तो गाइस बोला वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और आगे बढ़ाइएगा, लोगों को तक पहुंचाइएगा ताकि लोग इसका फ़ायदा उठा सकें।